चोटा पैकेट बड़ा धमागा गाईज़ा आपने ये सुनी रखा होगा लेकिन आज मैं आपको प्राक्टिकली करके रिखाने वाले हूँ मैं जो चोटा पैकेट आपके लिए लिकर आई हूँ उससे आप इंग्लिश डे वन से बोलना शुरू करेंगे और वो चोटा पैकेट है 100 short sentences short sentences वो कमाल का काम करते हैं जो बड़े बड़े sentences नहीं कर सकते अगर आपको इंग्लिश बिलकुल भी नहीं आती फिर भी आप एक fluent speaker बनना चाहते हैं शुरूआत यहीं से करनी चाहिए आपको जहां आप चोटे-चोटे sentences फॉर्म कर पाएं और यह कुछ भी मुश्किल नहीं है आज जो मैं sentences आपको दे रही हूँ इससे आप यह idea लगा लेंगे कि ऐसे sentences बनाना तो बहुत ही आसान है मतलब आज की इस वीडियो में आप 100 sentences सीख रहे हैं लेकिन आप 1000 sentences खुद से फॉर्म कर पाएंगे कुछ चीज़े मैं आपको जरूर से बताऊंगी आप वीडियो में इंट तक बने रहे हैं क्योंकि इस वीडियो में आप वो चीज़ सीखने वाले हैं जो आपके English का लेवल अप कर देंगे जल्दी से करते हैं शुरुआत माने मिस कंचन यूर वाचिंग में on English Connection एक हिंड देती हूं जिससे आप धेरो sentences खुद से फॉर्म कर पाएंगे दो words के sentences हैं इसमें एक क्रिया होगी और क्रिया को आपको सबसे पहले रखना है हिंदी के word order को नहीं follow करना है English के word order को follow करना है और सबसे पहले verb उसके बाद जो बचे हुए words है वो इसे ध्यान में रखते हुए पूरे वीडियो में आपको सबी sentences को बोल कर practice करनी है चले हमारा पहला sentence है ये करो Do it, do it or do this, do this वो करो Do that, do that हां बोलो, say yes, say yes ना बोलो, say no, say no Hello बोलो, say hello, say hello उनका अभिवादन करो, greet him or greet her सुबह हो गई, it's morning, it's morning शाम हो गई, it's evening, it's evening फिर से, once more, once more or you can say again, again फिर से कोशिस करो, try again, try again फिर से देखो, look again, look again फिर सोच लो, think again, think again फिर से पढ़ो, read again, read again फिर से बोलना या फिर से बोलो, come again, come again थूक दो, spit out, spit out फार दो, tear up, tear up पलट दो, turn over, turn over रास्ता दो या फिर जगा दो, make way, make way फोर दो इसे, burst it, burst it or pop it, pop it एक लो, take one, take one एक और लो, take another, take another मुझे दो, give me, give me ठीक करो, fix up, fix up उसे ठीक करो, fix that, fix that उचा बोलो, speak up, speak up बोल दो, speak up, speak up मतलब दोनों के लिए हम speak up यूज कर सकते हैं आपको भी, you too, you too मुझे भी, me too, me too रुको या फिर वेट करो, hold on, hold on or you can say, hang on, hang on असल में, in fact, in fact जाको मत, don't peep, don't peep ठीक धंग से करो, work properly, work properly गैस अगर आप इस वीडियो से सीख रहा हैं that means कि और लोग भी इस वीडियो से सीख सकते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से सब के साथ शेयर कीजे सब को पता होना चाहिए कि अगर इंगलिस सीखना है तो इंगलिस किनेक्शन है और अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें और वीडियो पसंद आ रहे हैं कीप इटिंग, कीप इटिंग, अहिस्ता खाओ, इट स्लोली, इट स्लोली अच्छे से चबाओ, च्यू वेल, च्यू वेल ऊपर देखो, लुक अप, लुक अप, नीचे देखो, लुक डाउन, लुक डाउन दाए मुढू, टूर्न राइट, बाए मुढू, टूर्न लेफट लेफट, खड़े हो जाओ, स्टाइंड अप, बैठ जाओ, सिट डाउन, सिट डाउन खडे रहो, keep standing, keep standing or you can say remain standing, remain standing. बैठे रहो, keep sitting, keep sitting or you can say remain seated, remain seated. चुप रहो, keep quiet, keep quiet or you can say keep silent, keep silent. मुह बंद रखो, shut up, shut up or you can say keep mum, keep mum. दूर रहना, keep away, keep away or you can say stay away, stay away. स्वास्थ रहें, stay healthy, stay healthy or you can say remain healthy, remain healthy. सुरक्षित रहें, stay safe, stay safe. मजे में रहो, stay well, stay well. हिम्मद बनाई रखो, stay strong, stay strong. अंदर ही रहना, stay in, stay in or you can say stay inside, stay inside. चुप रहना, stay quiet, stay quiet. वही रहो, stay there, stay there. जागते रहो, stay up, stay up. इसे रख दो, put it, put it. नीचे रख दो, put down, put down. उठाओ, pick up, pick up. पहनो, put on, put on. उतारो, take off, take off. इसे पहनो, wear this, wear this. इसे हटाओ या फिर इसे उतारो, remove this, remove this. बुरा मत मानो, don't mind, don't mind. डींगे मत हाको, don't boast, don't boast. खडे मत हो, don't stand, don't stand. बैठो मत, don't sit, don't sit. हिलो मत, don't move, don't move. बिगाडो मत, don't spoil, don't spoil. खराब मत करो, don't ruin, don't ruin. कुर्बानी मत दो, don't sacrifice, don't sacrifice. दोश मत दो, don't blame, don't blame. देर नहीं करना, don't delay, don't delay. बीच में मत बोलो, don't interrupt, don't interrupt. बगबग मत करो, don't prattle, don't prattle. अगर आपको ऐसी वीडियो और चाहिए, तो आप comment section में दिल मांगे more लिखे. या फिर आपका कोई topic है, जो आप चाहते हैं कि मैं cover करो, वो आप लिख सकते हैं. और अगर आप इन छोटे-छोटे sentences के बाद, बड़े sentences की भी practice करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए perfect है. इसे देखने के लिए यहाँ आई बिटन पर click करें, या फिर लिंक description में भी मिल जाएगे. मत जाओ, don't go, don't go. हिचकिचाओ मत, don't hesitate, don't hesitate. छोडो मत, don't quit, don't quit. परिशान मत हो, don't bother, don't bother. मत पूछो, don't ask, don't ask. लडो मत, don't fight, don't fight. बहस मत करू, don't argue, don't argue. घबराव मत, don't panic, don't panic. बरबाद मत करू, don't waste, don't waste. डराव मत, don't scare, don't scare. दखल अंदाजी मत करू, don't interfere, don't interfere. जोट मत बोलो, don't lie, don't lie. बदबदाव मत, don't mumble, don't mumble. बात मत करू, don't talk, don't talk. मत बोलो, don't speak, don't speak. बश्वास मत करू, don't believe, don't believe. बिरोध मत करू, don't oppose, don't oppose. माफी मत मागू, don't apologize, don't apologize. चिंता मत करू, don't worry, don't worry. मत पकाव, don't cook, don't cook. जादा मत पकाव, don't worry. don't overcook, don't overcook. जादा मत सोचो, don't overthink, don't overthink. तुम जादा सोचते हो, you overthink, you overthink. मैं जादा देर तक सोता रह गया, I overslept, I overslept. लिख लो, write down, write down. इन सभी sentences का use, आप अपने day-to-day conversations में जरूर कीजेगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप practice करेंगे, उतनी confidence के साथ आप English बोल पाएंगे. गाइस, अगर आप मेरे courses देखना चाहते हैं, तो आप मेरा app install करें, play store से, जिसका नाम है English Connection, और explore करें. मैं मिलते हूँ आप से अगले lesson में, जाहें!